अभी सर कौन सी आ गई? ये आ गई सर जी थार पार्कर। थार पार्कर में हाँ जी जब भी ना ब्याई हुई है। ब्याई हुई है सर जी, पीछे बछड़ा। कौन से ब्यांत में? दूसरे ब्यान में ब्याई है सर जी, दूसरे 3 दिन ब्यांत की में ब्याई ब्याई। हुई है। बच्चा क्या है पीछे बछड़ा? हाँ जी। ठीक है जी। दूध कितना निकाल रहे हो दोनों टाइम दूध का? सर जी अभी मौके पे सर जी 12-13 लीटर खींच रेडी है। ठीक है जी। कीमत क्या रखी है इसकी? सर जी दूध दे दी 14-15 लीटर कीमत है सर जी इसकी 55,000। 55,000 रुपए कीमत है। ट्रांसपोर्ट भी है? 500 किलोमीटर का है ट्रांसपोर्ट जी। फ्री। गिफ्ट क्या 5 लीटर कैल्शियम ग्लैक्सो की। ठीक है जी। अगर बढ़िया किसी भाई को branded गाय सर जी। पसंद आती है नंबर स्क्रीन पर चल रहे हैं जी। हाँ जी सिद्धू डेयरी फार्म पे मिलेंगे सर जी ऐसे ऑफर। बांध दो भाई साहब।